दोस्तों, क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कहाँ है? तो चलिए चलते हैं। चलते जाओ, पैर थक जाएंगे पर खत्म नहीं होगा प्लेटफॉर्म। जी हाँ दोस्तों, भारत ने बनाया वर्ल्ड रिकॉर्ड। कर्नाटक का हुबली रेलवे स्टेशन दुनिया का सबसे लंबा रेलवे स्टेशन बन गया है। यहाँ के प्लेटफॉर्म नंबर 8 की लंबाई 1507 मीटर है। इसका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज हो गया है। इससे पहले यूपी का गोरखपुर रेलवे स्टेशन, गोरखपुर रेलवे प्लेटफॉर्म सबसे लंबा था। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भारत के एक रेलवे स्टेशन का नाम दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म, वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म के रूप में दर्ज हो गया है। ये भारतीय रेलवे में दक्षिण पश्चिम रेलवे जोन का हुबली रेलवे स्टेशन है। कर्नाटक में स्थित इस रेलवे स्टेशन का पूरा नाम श्री सिद्धारूढ़ स्वामीजी हुबली स्टेशन है।